सकाल मु गाधोली सका किसी अल्प किसी समय किसी गोटे धुला भाया लगला मुझे मन भाविली मो है ना आ कौन है मुझे क्या कहून आपड़ शुणिला मुझे मोर मन पड़गला हाँ हाँ झटका गोटे बहुत एटा 8टा केते मिनिट हम ना 8टा पर हाँ हाँ आउ थे कूर गाधोली से सब जगह बाल्टी घर द्वार सब घड़घाड़ हो गला सेटा दी थर है सेटा आज एटा अल्प किसी समय कि मत घर मत कमी गोटे लगिला से अनुभव कर तो किसी जन पड़े कि मुझे बजार चा पीऊली देखला बेलू गोटे थरिला भाया लगे मुझे घरे कौन असुविधा काले बोली कि तू समस्त जी जुआड़े घर को पड़े मुझे घर को पड़े कि झटका 2 मिनट 3 मिनट लगी अल्प सेकेंड पे लगी आगुरी थोड़े राति 12टा पाखापाखि हम घर थिलु आमर ये फरेस्ट फायर पटे सांग मैंने जाइलु बुले सेपटे होता गोटे थर आज टिके समय झटका है खाली हाँ फिल घरे कहले कि ना ये मंदिर आम थलु ये सब आम जितक 5 जन ऑटो भाई मैंने सब थिलु से किसी समय सका ब्रश करी मत लगे मो मुंड बुलेला बोले गोटे भूमिकंप होती सुनला भूमिकंप होती बेसिन बारे टे 2-3 मिनट हो अल्प सेकेंड पे हाँ घर बार तले बाल्टी गोटे पड़ गई हाँ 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 पूर्व आगुरी थे राति मुझे जापर नी सका कहले मोर भूमिकंप होता आज कम समय कि अनुभूति